लाला जीना लाला। कितनी हर बार 2 बार बता, ये मत छोड़ो। सबसे पहले हु हा 2 बार, only 2 टाइम हु हा loudly speak and same time again जीना लाला एक साथ same time. Now forward parallel, forward, just body move पूरा, please move the body. बॉडी मूव करो, मूव द बॉडी आगे पीछे। अंकित और निखिल एक साथ सेम टाइम। ओके स्टॉप। थोड़ा स्टॉप मीन क्विक स्टॉप, तो स्टॉप, फॉरवर्ड तो फॉरवर्ड। थोड़ा बाहर बैठो प्लीज। अभी मैं बोलूंगा लुक हियर प्लीज ऑल ऑफ यू। ओके गंगा मैया की। हल्का बाहर बैठो प्लीज सब लोग। तो हमारा ये अच्छा रैपिड है, इस रैपिड का नाम है रोलर कोस्टर। ये लंबा रैपिड है और मजेदार रैपिड है। तो इसमें आपको पैडल करते समय किसी में पीछे भी देखना, वीडियो कंटिन्यू ऑन रहेगी। और है हाँ पावर लॉक करना है प्लीज, पावर लॉक करो, लॉक के फीट। और एक चीज है कि डर के हमारे रैपिड में पैडल करना मत छोड़ देना प्लीज, ठीक है। जितना भी डर लगेगा पैडल करना है। रुको। तो पावर लॉक हो गया सबका, सेट हो जाओ प्लीज। यहीं से मैम प्लीज इस चीज को मत छोड़ो प्लीज, ये चीज नहीं छोड़ना है। ये कभी बहुत डेंजर होता है मैम, आगे बताऊंगा क्यों नहीं छोड़ना है इसको, बहुत स्लो है उसका। चलो है रोलर कोस्टर, शोर मत करना है। अगर किसी को हौसला भी होगा अंदर न रहना चाहिए। तो हल्का आगे चलो प्लीज सर, हल्का आगे चलो मैम, आप भी आगे चलो। चलो है रेडी हो जाओ है। स्टॉप। मैं कमांड दूंगा सर तभी करा रहा हूँ। स्टॉप। अभी कमांड नहीं दिया, जब कमांड दे तब करना है। इधर भी देखो ये नाउ फॉरवर्ड पैडल। नहीं मैम चला नहीं। फॉरवर्ड फास्ट फॉरवर्ड। फॉरवर्ड मैम, फॉरवर्ड। नहीं मैम, नहीं